गाइस, वेलकम टू बैक माय न्यू वीडियो। सो गाइस, आज की वीडियो बहुत शानदार होने वाली है। सो गाइस, मैंने टाटा का सिग्मा ट्रक बिल्कुल रेडी कर लिया, आप देख सकते हैं कार्डबोर्ड से। सो गाइस, ये ट्रक क्या लग रहा है बिल्कुल कार्डबोर्ड से। न्यू मॉडल का मैं ट्रक बनाया, न्यू डिज़ाइन करके। ओल्ड मॉडल अपन ने हटा दिया है, न्यू मॉडल का डिज़ाइन करके बिल्कुल परफेक्ट अपन ने बनाया है। ट्रॉली का देखिए बेसमेंट पूरा कंप्लीट कर लिया है मैंने यहाँ पे। इसके बाद अपन यहाँ पे पूरी ट्रॉली लगाएंगे, बड़ी बिल्कुल लंबी ट्रॉली लगाएंगे। फिर ट्रॉली के ऊपर अपन सामान रख के ले जाएंगे। आपको बहुत व्यू दिखाएंगे। इंस्टाग्राम पे आप देख सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम की आईडी मैं आपको बता दूंगा, और चैनल में आपको इंस्टाग्राम की आईडी बिल्कुल शो कर दूंगा अब मैं आपको। तो गाइज, थैंक यू सो मच गाइज वॉचिंग माई वीडियो। और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ गाइज लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना, इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। और शेयर भी कर देना गाइज।
देखिए मैं टाटा सिग्मा ट्रक है, इसकी मैंने चेसिस बिल्कुल कंप्लीट रेडी कर ली है। चेसिस देखिए इसमें आरसी कंट्रोलर की पूरी चेसिस लगाई है। स्टीयरिंग आप देख सकते हैं मैंने आरसी कंट्रोलर का लगाया है। ये टीटी मोटर लगाई है मैंने बहुत पावरफुल वाली। और देखिए गाइस इसके टायर आप देख सकते हैं। अभी उसको पूरा आगे का मतलब पूरा रेडी कर रहा हूँ मैं, आगे का टाटा सिग्मा का फ्रंट आगे का पूरा रेडी करने के बाद इसके ऊपर पूरी उसकी पीछे की ट्रॉली बनाऊंगा। ट्रॉली बिल्कुल लंबी बनाएंगे जिसको अपन ट्रक रख सके, कार्डबोर्ड के ट्रक चला सके, ट्रक ऊपर नीचे कर सके, वैसी ट्रॉली। सो गाइस देखिए आप देख सकते हैं अभी आप हमारा काम चालू है। अब धीरे धीरे कर रहे हैं आप गाइस। ये इसका रिमोट है, यहाँ से ये देखिए ऑन ऑफ का स्विच है। ये देखिए यहाँ से अपन ऑन करेंगे तो देखिए ऑन हो जाएगा। ये देखिए ऑन हो गया। ये आरसी कंट्रोल हमने लगा दिया था गाइस और यहाँ से बंद करेंगे तो बंद हो जाएगा। सो गाइस हमने बैटरी इसमें हमने हेवी लगाई है, मतलब वोल्ट 5 वोल्ट की बैटरी लगाई है। बाकी इसमें इसकी कैपेसिटी ज़्यादा है, मतलब 5000 mAh की बैटरी है, मतलब लिथियम आयरन बैटरी रिचार्जेबल। इसको चार्ज भी कर सकते हैं। इसमें 5000 mAh की बैटरी है गाइस, तो ये बहुत अच्छे चलेगी, मतलब बहुत टाइम तक चल जाएगी। इसकी बैटरी बहुत कम उतरेगी, बहुत देर बाद उतरेगी जितना इसको चला सकते हैं। और बैटरी अपन इसको चार्ज भी करने को तो बैटरी यहाँ से अपन चार्ज कर लेंगे। ये सॉकेट इसका दिया हुआ मैंने, सॉकेट इसमें आया था कंट्रोलर के साथ, तो ये सॉकेट से अपन कर लेंगे गाइस। तो ठीक है अपन इसका आगे का काम स्टार्ट करते हैं फ्रेम का।